Okay, so in this video we will see how to make this typewriter effect in DaVinci Resolve. तो सबसे पहले हम लोग टाइपराइटर फॉन्ट डाउनलोड करेंगे। उसके लिए सबसे पहले सर्च करेंगे द फॉन्ट एंड ये वेबसाइट खुल जाएगी। उसके बाद यहाँ पे सर्च करेंगे टाइपराइटर एंड सर्च। उसके बाद यहाँ पे टाइपराइटर वाले सारे फॉन्ट्स आ जाएंगे। अब आपको जो फॉन्ट अच्छा लगे आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। मैं ये वाला फॉन्ट डाउनलोड कर लेता हूँ। अब हमारा फॉन्ट डाउनलोड हो चुका है। इस पर डबल क्लिक करेंगे और इन सारी फाइल को सिलेक्ट करके राइट क्लिक करेंगे एंड ओपन कर लेंगे। उसके बाद इस फॉन्ट को इंस्टॉल कर लेंगे। अब हमारा फॉन्ट इंस्टॉल हो चुका है। अब हम लोग जाएंगे DaVinci Resolve के अंदर और उसके बाद उस क्लिप को इंपोर्ट कर लेंगे जिसमें हमें टाइपराइटर इफेक्ट लगाना है। तो सिंपली Command+I प्रेस करेंगे एंड इसे इंपोर्ट कर लेंगे। अब इसको टाइमलाइन में ड्रैग करके ड्रॉप कर लेंगे। अब हम लोग जाएंगे अपने इफेक्ट सेक्शन में एंड यहाँ टाइटल्स को सिलेक्ट करके टेक्स्ट प्लस को यहाँ पे ड्रैग करके ड्रॉप कर लेंगे। अब हमें यहाँ पे जो भी लिखना हो लिख सकते हैं, जैसे न्यूयॉर्क एंड 26/6/2024 लाइक दिस। अब जो फॉन्ट हमने डाउनलोड किया था उसको सिलेक्ट कर लेंगे दिस। अब इसको अपने वीडियो के किसी स्पेसिफिक पार्ट में प्लेस कर लेंगे। यहाँ जाएंगे सेटिंग्स में और यहाँ से X की पोजीशन को एंड Y की पोजीशन को चेंज कर लेंगे एंड इसकी साइज को थोड़ा स्मॉल कर लेंगे लाइक दिस। अब हम इस टेक्स्ट प्लस को वहाँ प्लेस करेंगे जहाँ से हमें ये इफेक्ट चाहिए। यहाँ से प्ले करेंगे तो एम्प्टी एंड यहाँ से हमारा टेक्स्ट अपीयर हो रहा है। अब हमें इस पर टाइपराइटर इफेक्ट लगाना है। उसके लिए हम टेक्स्ट प्लस वाली लेयर को सिलेक्ट करेंगे एंड यहाँ टाइटल्स पे जाएंगे। उसके बाद यहाँ नीचे स्क्रॉल करेंगे तो हमें एक राइट ऑन का ऑप्शन मिलेगा जिसमें स्टार्ट पॉइंट है 0.0 एंड एंड पॉइंट है 1.1। तो ये इफेक्ट लगाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे एक की फ्रेम ऐड करेंगे और यहाँ एंड की वैल्यू को एकदम 0 पे कर देंगे। उसके बाद जहाँ पे हमें ये इफेक्ट ख़त्म करना हो वहाँ पे अपने प्ले हेड को रखेंगे एंड यहाँ पे एंड की वैल्यू को फिर से 1 कर देंगे। अब प्ले करके देखते हैं। अब हमारा टाइपराइटर इफेक्ट बन चुका है बट अभी भी ये कंप्लीट नहीं हुआ है। इसको कंप्लीट करने के लिए हम एक टाइपराइटर साउंड का यूज करेंगे। उसके लिए सबसे पहले हम लोग जाएंगे pixabay.com पे एंड यहाँ पे ऑल इमेजेस को साउंड इफेक्ट्स पे चूज करेंगे एंड यहाँ सर्च करेंगे टाइपराइटर एंड जो साउंड हमें अच्छा लगे वो डाउनलोड कर लेंगे। अब अपने मीडिया पूल में उस साउंड को इंपोर्ट कर लेंगे एंड इसको टाइमलाइन में ड्रैग करके ड्रॉप कर लेंगे। अब प्ले करके देखते हैं एंड इसकी लेंथ को इधर तक कर लेंगे एंड डन। हमारा टाइपराइटर इफेक्ट बनके तैयार हो गया है। अब देखते हैं इस टाइपराइटर इफेक्ट को बनाने के लिए प्री मेड प्रीसेट्स। तो उसके लिए सबसे पहले हम लोग ये डिलीट कर लेंगे एंड यहाँ इफेक्ट्स पे जाके सर्च करेंगे जिटर एंड इसको ड्रैग करके यहाँ पे ड्रॉप कर लेंगे। अब अगर इसको प्ले करके देखेंगे तो ये भी एक टाइपराइटर इफेक्ट दे रहा है बट अगर हमें इसकी वाइट लाइन को ये हटाना है तो हम इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ जिटर एज पे सिलेक्ट करेंगे एंड इसकी रेड, ग्रीन, ब्लू एंड अल्फा की वैल्यू को 0 कर देंगे। अब इसको प्ले करके देखेंगे। परफेक्ट। अब इसके टेक्स्ट को चेंज करने के लिए इस लेयर को सिलेक्ट करेंगे एंड यहाँ पे टेक्स्ट पे जो लिखना हो लिख देंगे। अब यहाँ जाएंगे सेटिंग्स पे और इसके साइज को स्मॉल कर लेंगे एंड इसकी X की पोजीशन को एंड इसकी Y की पोजीशन को चेंज कर लेंगे। फिर से जाएंगे टाइटल पे और यहाँ फॉन्ट को जो हमने डाउनलोड किया था वो सिलेक्ट कर लेंगे। अब इसको प्ले करके देखते हैं। परफेक्ट राइट। अब इसको करने का एक और तरीका है। तो हम सबसे पहले इसको डिलीट कर लेते हैं एंड यहाँ इफेक्ट्स पे जाके सर्च करेंगे रैंडम राइट ऑन एंड इसको ड्रैग करके यहाँ ड्रॉप कर लेंगे। अब इसको प्ले करेंगे तो हमें एक रैंडम राइट ऑन इफेक्ट दे रहा है। तो आप इसको भी यूज कर सकते हैं इन द सिमिलर वे। सो गाइज दैट्स इट फ्रॉम द वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें एंड DaVinci Resolve की ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।